एक गरीब पप्पी था जिसका नाम टॉमी था। गली मोहल्ले में पलने वाला टॉमी हमेशा आसमान में उड़ते जहाजों को देखता और सपने देखता कि एक दिन वो भी सफर करेगा। किस्मत से एक दयालु इंसान उसे अपने साथ फ्लाइट में ले गया। टॉमी खिड़की से बादलों को देखकर खुश हो रहा था, लेकिन अचानक प्लेन में खराबी आ गई। यात्रियों में चीख पुकार मच गई। टॉमी डर से सीट पर चिपक गया। कुछ ही देर में प्लेन नीचे गिरा और चारों तरफ आग और धुआं फैल गया। टॉमी की छोटी सी खुशियां उस हादसे में हमेशा के लिए टूट गईं।